दोस्तों क्या होगा अगर हम कंक्रीट मिक्सर करने वाली मशीन के अंदर टीवी को डाल दे तो और फिर देखते हैं कि टीवी का क्या हाल होता है। दोस्तों यह एक्सपेरिमेंट करके बताया है क्रेजी XYZ यूट्यूब चैनल वालों ने। वे सबसे पहले कंक्रीट मिक्सर करने वाली मशीन को लेकर आते हैं और फिर उस मशीन को चालू कर देते हैं। अब उसके अंदर टीवी को डालकर देखते हैं। इतने कंजूस मत बनो, ज्यादा सोचो मत। ये जो लाल कलर का सब्सक्राइब वाला बटन है इसे दबा दो, घंटी बटन दबा दो। जब कंक्रीट मिक्सर करने वाली मशीन के अंदर टीवी को डाला तो कुछ ही समय में टीवी का वो कचुम्बर बना देती है, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हो।